सो कि आपकी गाड़ी से भी डिस्क ब्रेक से नॉइस आती है। तो उसका मैं एक सॉल्यूशन लेके आया। उसके लिए आपको सबसे पहले अपने डिस्क पैड को निकालना पड़ेगा। उस पैड को निकालने के लिए आपको इसके पिन को निकालना पड़ेगा। देन ऐसे उस साइड के पिन को भी निकालना है। देन आपको इसको पुश करना है एंड ये आराम से बाहर को निकल जाएगा। देन ये निकालने के बाद आपने इसके ब्रेक पैड को भी निकालना है। निकालने के बाद आपने इसको घिस देना अच्छे से सैंड पेपर से। घिसने के बाद ये कुछ ऐसे दिखेंगे। देन उसके बाद आपको इसको वैसे ही लगा देना है जैसे आपने इसको निकाला था। एंड लगाने के बाद आपको इसकी पिन लगानी है एंड पिन सेट करके आपने इसकी उस साइड की पिन को भी लगानी है। के बाद आप गौर करोगे कि जो आपकी नॉइस आ रही थी वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी होगी।